तो फ्रेंड, इसको बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले तो एक नींबू। नींबू को अच्छे तरह से धोने के बाद इसको कपड़े से पोंछ लीजिए। उसके बाद हमें चाहिए 8 से 10 काली मिर्च, 1 चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक। सबसे पहले हम क्या करेंगे तो नींबू को आधा कट कर लेंगे, यानी कि इसको 2 पार्ट में डिवाइड कर देंगे। तो सबसे पहले नींबू को काट लेते हैं। और इस तरह से नींबू को काटने के बाद इसके जो बीज होते हैं वो बीज को हम निकाल लेंगे। एक भी बीज इसमें रहना नहीं चाहिए, सारे बीज हमको निकाल लेने हैं। और नींबू पूरी तरह से पका हुआ हो ऐसा ही नींबू लेना है हमें। ऊपर से आप देख रहे हैं एकदम येलो कलर का हो चुका है और पूरी तरह से पक चुका है। कच्चा नींबू हमें नहीं लेना है। अगर कच्चा नींबू लेंगे तो आपको ज़्यादा कड़वा लगेगा, इसलिए से आपको पक्का नींबू ही लेना है। पक्के नींबू में ज़्यादा रस होता है, इसलिए हमारी जो दवाई जो हमारी है वो बहुत ही अच्छी तरह से बनेगी। तो इस तरह से इसके सारे बीज को निकाल लेना है। मैंने यहाँ पे सारे बीज को निकाल लिया है। तो ये रेडी हो गया है। इसको थोड़ी देर साइड में रख लेते हैं। इसके बाद जो हमने 1 चम्मच हल्दी ली थी, वो हल्दी में हम आधा चम्मच नमक है वो इसको मिला लेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। अब ये मिक्स हो गया, इसको हम साइड में रख लेते हैं। ये हमने जो काली मिर्च ली है 8 से 10 काली मिर्च, तो इसको हम कूट कर इसका बारीक पाउडर बना लेंगे। तो हमने काली मिर्च को इस तरह से कूट कर बारीक पाउडर बना लिया है। अगर 5 साल से कम उम्र के बच्चे को ये देना है तो आपको 8 से 10 काली मिर्च नहीं लेनी है, आपको सिर्फ 4 से 5 काली मिर्च ही लेनी है, क्योंकि ये काली मिर्च थोड़ी सी तीखी लगती है। तो इसका टेस्ट जो है तीखा होता है, तो गले में जलन होगी, इसलिए बच्चों को जो है 4 से 5 ही काली मिर्च देनी है। तो सबसे पहले हमने जो नींबू को काटा था उसके अंदर हमने जो हल्दी और नमक को मिक्स किया था वो इसके ऊपर इस तरह से हमको थोड़ा थोड़ा करके डाल देना है। फिर इसको इस तरह से प्रेस कर लेना है ताकि हल्दी और जो नमक है इसके अंदर चले जाए और नींबू पूरी तरह से हल्दी और नमक से भर जाए। अगर अंदर नहीं जाते हैं तो आप चम्मच को उल्टा करके इस तरह से दबाकर इसके अंदर डाल सकते हैं। थोड़ा सा हल्का सा इस तरह से नींबू को प्रेस कर लीजिए ताकि जो हल्दी और नमक है इसके अंदर चले जाए। जितना ज़्यादा हो सके इतना हमें हल्दी और नमक इसके अंदर डालना है। इसके अंदर का जो रस है वो निकलेगा हल्का दबाने के बाद। और थोड़ा सा और हल्दी और नमक इसमें डाल देते हैं और इस तरह से इसको प्रेस कर लेते हैं। तो इसी तरह से हमें तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमको दोनों जो पार्ट्स है नींबू के, वो दोनों पार्ट्स के अंदर हमें इस तरह से हल्दी और नमक का जो मिश्रण है इसको भर लेना है। इस तरह से जितना ज़्यादा हो सके इतना हमें मिश्रण को भरना है इसके अंदर। हल्दी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है, इससे कैंसर तक के रोग मिट जाते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा हल्दी का हम इसमें यूज़ करेंगे। ये हो जाने के बाद इसको हम छुरी से थोड़ा सा इसके अंदर छेद टाइप का कर लेंगे, यानी कि छोटे छोटे छेद कर लेंगे। इस तरह से हमने जो काली मिर्च को पाउडर बनाया है, काली मिर्च का पाउडर बनाया है, इसको इस तरह इसके ऊपर लगा लेंगे और थोड़ा सा इसको प्रेस कर लेंगे ताकि ये गिर ना जाए। इस तरह से अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है। आप देख रहे हैं कितनी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। ऊपर से तो नींबू की तरह लगता ही नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से दूसरे नींबू में भी हम कर लेंगे। इसमें भी हम थोड़ी सी काली मिर्च डाल देंगे। इस तरह से दोनों नींबू के जो पार्ट्स है उसके अंदर हमें काली मिर्च, हल्दी और नमक को डालकर इसको प्रेस कर लिया है। अब देख रहे हैं कि इस तरह अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लिया है। अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं। तो सबसे पहले हमें गैस को जला लेना है। गैस को जला लेने के बाद इस तरह से कोई चिपटा लेना है। जो चिपटा हमारे पास होता है जो हम रोटी सेकने के लिए यूज़ करते हैं, तो उसी तरह का चिपटा लेकर इस तरह से हमें नींबू को पकड़ना है और पकड़ के सीधा इसको हमने जो आग जलाई है, यानी कि हमने जो गैस स्टोव जलाया है, उसके ऊपर इसको इस तरह से फेरना है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से होता है। थोड़ी देर के लिए ऐसा होगा
जब तक ये इसके अंदर पानी है वो पानी निकल जाए तब तक ऐसा होगा। आप ऐसा चूल्हे पर भी कर सकते हैं, यानी चूल्हे के अंदर जो अंगार होते हैं उसके ऊपर भी कर सकते हैं, उसमें सबसे अच्छे तरीके से होगा। गैस स्टोव से ज़्यादा असरदायक वही होगा। आप देख रहे हैं कि नींबू के ऊपर का जो पानी है जो उबलने लगा है, और धीरे धीरे करके आपको जो नींबू का पानी है वो उबलने लगेगा और आपको उस तरह से दिखाई देगा जिस तरह से इसमें बुलबुले उठने लगे हैं। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर का जो पानी है उसके अंदर बुलबुले उठने लगे हैं और नींबू की जो खुशबू है वो आने लगी है। इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें उबाल आने लगा है, हल्के से बुलबुले उठने लगे हैं। थोड़ा ज़्यादा गर्म कर लेते हैं इसको। देख सकते हैं इसमें से पानी बहुत ही निकलने लगा है, बुलबुला सा उठने लगा है। तो अभी हो चुका है सारा, जो हमने जो हल्दी, नमक और काली मिर्च डाली थी वो मिक्स हो गई है, इसके अंदर उतरने लगी है। तो इसको रख देते हैं और दूसरा जो नींबू का पार्ट है उसको उठा लेते हैं और उसको भी इसी तरह से हम कर लेते हैं। 2 मिनट के भीतर ही इसमें उबलना शुरू हो जाता है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा इसे हमें 2 मिनट तक ही उबालना है। तैयार हो चुका है नींबू। तो इस तरह से हमारे नींबू तैयार हो चुके हैं। और ये जो नींबू है इसको किस तरह से लेना है वो मैं आपको बताता हूँ। जब नींबू को हम आग पर उबाल लेते हैं तो थोड़ा सा हल्का सा इसको ठंडा होने देंगे, और जिसको भी सर्दी जुकाम हुई है, जिसको खांसी की तकलीफ़ है, जिसको कफ जम चुका है फेफड़ों में, उसको पूरा नींबू ही चूस के इसका जो सारा जूस है इसके अंदर से वो निगल लेना है। अगर किसी इंसान को खट्टा पसंद नहीं है तो चिंता मत करें, ये जो उबाल आने के बाद ये जो इसमें खटास होती है वो खटास कम हो जाती है, यानी कि कम खट्टा हो जाता है ये नींबू। और जो हल्दी और नमक इसके अंदर घुल जाते हैं तो इसके बाद ही इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और ये पूरा नींबू जो जिसको तकलीफ़ हुई है उसको निकल जाना है, जूस लेना है इसको दबाकर, या फिर इसका जूस निकाल के इसको पी जाना है। तो जो छोटे बच्चे हैं इसको चूसना नहीं है, उसका जूस निकाल कर आप उसको चम्मच से पिला सकते हैं। तो इसी तरह से उसका खांसी और ज़ुकाम, और वो तकरीबन 2 से 3 दिन के अंदर ही सारे खांसी, ज़ुकाम और जो भी कफ है वो निकल जाएगा। तो इस तरह से आप घर में ही 5 रुपये के अंदर ही ये जो चीज़ है बना सकते हैं और अपने परिवार को खुश रख सकते हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और ये नुस्खा इतना कारगर है कि अगर किसी बुजुर्ग व्यक्ति को कई कई महीनों से खांसी या जुकाम होता है वो मिटता नहीं है दवाई से, क्योंकि वो बुजुर्ग होते हैं, उनका बॉडी इतना कंट्रोल नहीं कर सकता है और रिकवर नहीं कर सकता है। तो ये नुस्खा उनके लिए भी बहुत ही कारगर है। उनकी खांसी, जुकाम या फेफड़ों में जो कब्ज जम चुका है उसको भी ये निकाल देगा। और ये नुस्खा बच्चे, बूढ़े, जवान, स्त्री, पुरुष सभी के लिए यूज़ करने लायक है और बिल्कुल फ्री में यूज हो जाएगा। कम से कम 5 रुपये की चीज़ के अंदर आपके घर में ही ये नुस्खा यूज़ कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि सर्दी, खांसी या जुकाम होती है तभी इसका यूज़ किया जाएगा। अगर आपको सर्दी, खांसी, जुकाम नहीं है फिर भी इसका यूज़ कर सकते हैं आप।